आपको खुशामदीद कहते हैं अपने चैनल बाजान या फिर वर्कशॉप में। जैसे कि आपको नज़र आ रहा है गाड़ी हमारे साथ आज मौजूद है 2015 मॉडल GLI। गाड़ी का जो प्रॉब्लम है मैम वो है गाड़ी मिसिंग वगैरह कुछ भी नहीं है, लेकिन आरपीएम स्टेबल नहीं है और गाड़ी में जर्किंग है। ये आप देख सकते हैं। इसके जो मेन इशू है वो है इसके 2 सिलेंडर वर्क नहीं कर रहे हैं। 1 और 3 बिल्कुल ठीक है और 2 और 4 जो है बिल्कुल वर्क नहीं कर रहे हैं। तो इसी इशू पे वो फॉल्ट को हम जो है ना तो आपको सोल्यूशन बताएंगे। छोटा सा वो है, वीडियो के साथ जुड़े रहें और हमारी पूरी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक वक्त पहुँच सके। इससे ज़्यादा इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़। सही राजी रेवाना अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तो फुल रजिस्ट्रेशन को हैं का तो वीज़ा में नहीं आएगा। हां तो वीज़ा में नहीं आएगा, कार्ड में नहीं। हां जाओ सुनने में से पॉलिसी रे कार्ड पे जमा खवाई ना मंगला ना राखड़े समझे पता बलगी की सुकीगी तो ट्रॉले ही पड़ लगा बुला के मतलब सही लोग लगा कैसे तो रकम से दे साजी सही बात है क्या अरे नूर काबली खुबेनी मखनी को नहीं है हां सीधा गंजी के प्रोग्राम में दिला से 14 नहीं है सही है 8 दिन दिला से 14 नहीं दिला बैंक दिला हो गया जानता हूं नहीं 7 साल की होती जानता वाली की नहीं है दिला से 14 नहीं होगा कौन भी जा बराबर Sala pura alcawan el tac. Ahí poquito no. Oh, alcawan el tac warka. Sabar.
जाम दी अरे लैंड टूल जाम बस जा वाट जाओ मिनट चल बस लैंड टूल जाम जी व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं इसके जो एग्जॉस्ट वाले साइड है तमाम पैकेट 8 के 8 जाम है इसके, ये आप देख सकते हैं। हम जो इसका गेज यूज़ कर रहे हैं मुकम्मल जाम है, इसकी वजह से गाड़ी की पेक भी नहीं होती है, गाड़ी बैठती है चढ़ाई में और जोर भी नहीं करती। उसके बाद जब फर्स्ट टाइम स्टार्टिंग होती है इसकी गाड़ी की, ठीक है, तो गाड़ी बहुत ज़्यादा जो है ना जर्किंग करती है, कांपती है, ठीक है। ये देखें मुकम्मल जाम है। तो अभी इस पर वर्क करते हैं, साथ साथ आप वीडियो देखते जाएँ। مش كسرة كبارة يا جسران أنا فكاري جدا ايش ناوي سفر मेरियां तारीफा कर करके ऐसे बनाई है मैं आंदे आधे घड़ी पूरे में पूरे मानता सकते है तो जिस दिन नारे एक करोड़ के नारे मारता है डालता में थोड़ा टाइम लगता है कितना नारे में डालता में मारता है अगर कमरे तो करके आ जाओ सारे काम खत्म करके डालता में उसने जगह में भी लाली कर दे के आके की ये लगी हुई अच्छा दोबारा जाने مركزات ज़्यादा बस फ्रेज़ अच्छा फ्रेज़ इसकी एडजस्टमेंट हो रही है। ये जिसके क्लिप होते हैं उनके इसको टाइट किया जाता है, फिर इसकी एडजस्टमेंट की जाती है। ये व्यूअर्स जैसे आप देख सकते हैं इसके बूस्टर को नहीं खोलना पड़ता क्योंकि एग्जॉस्ट के जो टाइपेट जाम है वॉल्स, तो उसके लिए हम इसका बैक साइड के जो इसकी कैम होती है वो खोलना पड़ता है। इसके आगे गरारी लगी होती है वो उठा दी है। हाँ बिल्कुल, आप देख सकते हैं कि ये कैम बाहर आ गया। और इसके साथ साथ हम इसके टाइपेट निकालेंगे। निकालो ना जल्दी से, ये दो पहले करेंगे ना फिर उसके बाद ये बताएं आपने टाइपेट फुल ही बताएंगे। ये चीज़ होती है अब स्टार्ट करते हैं, इसका काम गया हुआ है।